मनोज ने एक मरते हुए मगरमच्छ को नदी के किनारे से बचाया और उसके जख्मों का इलाज करने के लिए उसे घर ले गया। 6 महीने तक मनोज ने मगरमच्छ को अपने घर के पीछे बने एक छोटे तालाब में रखा, जहां मनोज मगरमच्छ को रोज 9 किलो मांस खिलाता था। मनोज ज्यादातर मगरमच्छ के पास ही सोता था, यह सोचकर कि उसका प्यार मगरमच्छ के जख्मों को ठीक कर देगा। और जब मनोज ने मगरमच्छ को वापस जंगल में छोड़ने की कोशिश की तो मगरमच्छ ने जाने से मना कर दिया और 20 साल से ज्यादा समय तक मनोज के साथ रहा। इसके बीच में दोनों टूरिस्टों के लिए करतब करते और जब मगरमच्छ की मौत हुई तो मनोज ने सबके सामने उसका अंतिम संस्कार किया और अपने मगरमच्छ